आज मैं रात के 2 बजे ट्रक वालों से लिफ्ट मांगूंगा और देखूंगा कि रात के कोई 2 बजे लिफ्ट देता है या नहीं। तो ये देखने के लिए रात के 2 बजे मैं रोड पे आ जाता हूँ और एक सुनसान सी जगह पे आके खड़ा हो जाता हूँ और फिर वो काम चालू करता हूँ जिसके लिए मैं यहाँ पे आया था। ट्रक वालों को हाथ मार के रोकता हूँ और बहुत सारी गाड़ियों को हाथ मारने के बाद भी कोई नहीं रुक रहा था, लेकिन मैं भी कहाँ हार मारने वाला था, इसीलिए जितनी भी गाड़ी निकल रही थी मैं सबको हाथ मारता हूँ। और गाड़ी तो बहुत सारी निकल रही थी लेकिन सब इग्नोर कर रहे थे, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह आपने फॉलो बटन को किया है। लेकिन फिर थोड़ी देर बाद एक गाड़ी रुक जाती है और फिर मैं ड्राइवर भैया से बोलता हूँ क्या आप मुझे फ्री में आगे तक छोड़ देंगे, और भाई वो मान भी जाते हैं और बिना कुछ पूछे गाड़ी में बिठा भी लेते हैं।